हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल इन्फो इन। दोस्तों, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज मैं रेलवे ग्रुप डी के एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड एक बहुत बड़ी न्यूज़ लेके आया हूं। दोस्तों, हमें बहुत जगहों से ये पता चल रहा है कि रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम डेट घोषित हो गया है। भाई, एग्ज़ाम डेट आ गया है, इस दिन एग्ज़ाम डेट है, भाई उस दिन एग्ज़ाम डेट है। तो दोस्तों, क्या सच में एग्ज़ाम डेट आ गया है? क्या रेलवे ने सच में ग्रुप डी का एग्ज़ाम डेट घोषित कर दिया है? चलिए दोस्तों, ऑफिशियली नोटिस से हम लोग देखते हैं कि ऑफिशियली नोटिस में क्या कहा गया है। क्या सच में एग्ज़ाम डेट आ चुका है रेलवे ग्रुप डी का? चलिए दोस्तों, देखते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी तक पहुंच जाए। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये रेलवे बोर्ड जो है, कोलकाता बोर्ड जो है, आरआरबी कोलकाता का ये बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों, यहाँ पे आप ये जो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये CEN2 2018 जो है, ये हम लोग जानते हैं कि रेलवे ग्रुप डी का जो कोड है। यहाँ पे आपका जो न्यू एक जो फ्लैश हो रहा है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा है इंपॉर्टेंट नोटिस टू कैंडिडेट्स अप्लाइड फॉर CEN02 2018। तो चलिए दोस्तों, इस नोटिस को ओपन करके देखते हैं कि इस नोटिस में क्या कहा गया है। चलिए दोस्तों, इस नोटिस को पहले डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड हो रहा है दोस्तों, डाउनलोड हो गया। चलिए इस नोटिस को पहले देख लेते हैं कि इस नोटिस में क्या कहा गया है। भाई, ये नोटिस किस चीज़ का नोटिस है? दोस्तों, ये नोटिस खोल के यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आवश्यक सूचना लिखा गया है। ये जो नोटिस है, ये CEN027 CPC लेवल 01 ग्रुप डी हेतु आवेदन किए गए उम्मीदवारों के लिए ध्यानार्थ। यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण बातें कही गई है, कुछ आवश्यक सूचना दिया गया। यहाँ पे 4 पॉइंट आप देख पा रहे हैं। ये जो 4 पॉइंट है, इस 4 पॉइंट में क्या क्या बातें कही गई है, इसको हम लोग देखते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो पहला पॉइंट है, इस पहला पॉइंट में कहा गया कि परीक्षा की तिथि अभी तक निर्धारित नहीं की गई है और इसीलिए अभी कॉल लेटर डाउनलोड नहीं किया जा सकता। अर्थात दोस्तों, अभी तक रेलवे ने ग्रुप डी के लिए कोई भी एग्ज़ाम डेट घोषित नहीं किया है। तो यानी कि आप जहाँ इधर उधर से जहाँ से भी सुन रहे थे कि रेलवे ने एग्ज़ाम डेट घोषित कर दिया है, तो वो सब फेक न्यूज़ थी। दोस्तों, रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आपको ले जाकर दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर अभी तक एग्ज़ाम की डेट घोषित नहीं की गई है। और दूसरा जो नोटिस है, दूसरा जो पॉइंट है, उसमें क्या कहा है कि जब परीक्षा की तिथि निर्धारित की जाएगी तब रेल भर्ती बोर्ड कोलकाता के कार्यालयी वेबसाइट www.rrbkolkata.gov.in पर ई कॉल लेटर को डाउनलोड हेतु लिंक उपलब्ध कराई जाएगी। अर्थात दोस्तों, ये तो कोलकाता बोर्ड की बात है। आप जिस बोर्ड से अप्लाई किए हैं उस बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे ई कॉल लेटर डाउनलोड करने का एक लिंक मिलेगा। किंतु दोस्तों, अभी तक क्योंकि एग्ज़ाम की डेट घोषित नहीं की गई है, तो अभी आपको वहाँ पे कोई लिंक नहीं मिलेगा। जब एग्ज़ाम की डेट घोषित कर दी जाएगी तब आप वहाँ से जाके अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। और 3 नंबर जो बात बताई गई है, ये दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे बताया गया है कि कृपया गलत खबरों पर ध्यान न दे तथा न ही परीक्षा की तारीख से संबंधित नकली वेबसाइट को देखें। तो दोस्तों, यहाँ पे साफ तौर पे बता दिया गया है कि आप कोई भी गलत खबरों पर ध्यान न दें और परीक्षा से संबंधित बहुत सारी वेबसाइट अलग अलग डेट बता रही है, तो उस पर ध्यान न दें। आप आपको ऑफिशियल नोटिस ही पर ध्यान देना है जो रेलवे बोर्ड जो निकालती है। जिस भी बोर्ड से आप अप्लाई किए हैं उस बोर्ड की वेबसाइट पे आप रेगुलर विजिट करते रहिए, या फिर आप रेगुलर अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं रेगुलर अपडेट देते रहता हूं। और 4 नंबर जो है, 4 नंबर पॉइंट में क्या कहा गया है, देखिए। चलिए दोस्तों, देखते हैं। CEN02 2018 7 CPE लेवल 01 ग्रुप डी के लिए रेल भर्ती बोर्ड कोलकाता हेतु आवेदन करने वाले उम्मीदवारों का रजिस्ट्रेशन नंबर। दोस्तों, ये जो कोलकाता बोर्ड से जो अप्लाई किए हैं उनका यहाँ पे बताया गया कि रजिस्ट्रेशन नंबर जो है 22 से शुरू है और वो 10 डिजिट का नंबर है। 10 डिजिट का नंबर है। और ये नंबर ये सभी बोर्ड का अपना अलग अलग नंबर से शुरू हो रहा है, लेकिन 10 डिजिट का ही नंबर है सभी का। और दोस्तों, जो यहाँ पे बताया गया है कि इस नंबर यहाँ पे आगे लिख रहा है कि CEN01 2018 सहायक लोको पायलट टेक्नीशियन के चल रहे परीक्षा हेतु कॉल लेटर डाउनलोड करने
के लिए इसका व्यवहार नहीं किया जा सकता। अर्थात दोस्तों ये जो आपका जो ग्रुप डी का जो आप अप्लाई किए हैं उसके रजिस्ट्रेशन नंबर से आप लोको पायलट का एडमिट डाउनलोड नहीं कर, चूँकि दोस्तों ये हम लोग जानते ही हैं कि जिस फॉर्म को हम लोग अप्लाई किए हैं उसका रजिस्ट्रेशन नंबर से हम लोग उसी का कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं, किसी दूसरे एग्ज़ाम का नहीं। तो दोस्तों यार ये जो नोटिस कब की है ये मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। ये नोटिस जो है 14/8/2018 ये कल ही की नोटिस है। कल ही ये रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड जो है उसकी वेबसाइट पे ये अपलोड की गई है। तो दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी थी। दोस्तों अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे प्लीज़ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ, जो भी इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँ आपको पहुँच जाए। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।